मैथ को सरल करने से पहले हम यह देखेंगे कि इस रीजनिंग में हम कैसे सरल करेंगे। ऐसे ये 3 है, 3 को 3 से गुना किया गया है तो 9 आया है। ओ सॉरी, यहाँ पे 27 होगा। 9 को 3 से गुना किया है 27 को, तो यहाँ पे क्या होगा हमारा, 27 को 3 से गुना करेंगे 81। तो समझ में आ गया आपको। अगला देख